हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका हमारे आज के इस नए वीडियो में। और आज जो हम वीडियो बनाने वाले हैं वो है हमारा ये जो आप देख रहे हैं क्रैकर, फायरवर्क बोलिए या फायर क्रैकर बोलिए, ये पिक्सल फायर क्रैकर है। आज हम इसके ऊपर बात करते हैं और इसके ऊपर वीडियो हमारा होने वाला है पूरा, ठीक है। तो ये जो है वो साउंड में है, विदाउट साउंड भी है मेरे पास। आपको मैं वो भी दिखा दूँगा, दोनों यूज़ करके इस पर दिखाते हैं। मैं दिखाने वाला हूँ मैं आपको, ठीक है। लेकिन ये जो स्ट्रिप लगा हुआ है ना, ये स्ट्रिप मैं दिखा देता हूँ आपको, ये वाला का है। इसके ऊपर मेरा वीडियो ऑलरेडी आ चुका है। ये कंप्लीट रेडी सेट होता है, कंप्लीट इसमें स्ट्रिप और रिमोट, इसका कंट्रोलर कंप्लीट होता है, जो मोबाइल से चलता है, मोबाइल ऐप से भी चलता है, रिमोट से भी चलता है। इसका ये मोबाइल का चार्जर देख रहे हैं आप, इस वाले चार्जर से चलता है। ये इसका कंट्रोलर है, ठीक है। मैंने इसको क्या किया, यहाँ पे एलईडी कंप्लीट करने के लिए 50 कंप्लीट करने के लिए मैंने यहाँ पे 28/12 का स्ट्रिप छोटा सा ऐड किया है यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ओनली 36 ही होता है एलईडी, ये वाले में इसका जो सेटअप होता है उस पर 36 होता है। तो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है अपना 28/12 का एक छोटा सा स्ट्रिप 50 कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। क्योंकि ये वाला जो हमारा कंट्रोलर है, जो साउंड वाला, ये हमारा साउंड वाला कंट्रोलर है, ठीक है। तो हम इस वाले को यहाँ पे ऐड करने के लिए 50 कंप्लीट होना चाहिए था, तो जिसकी वजह से मैंने यहाँ पे ये स्ट्रिप डाला है। पहले मैं ये कंफर्म कर देता हूँ आपको, इसकी वजह से मैंने ये स्ट्रिप डाला हुआ है, ठीक है। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आपसे रिक्वेस्ट है कि जो भी लोग नए हैं हमारे चैनल में, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। अभी हम इससे नहीं कर रहे हैं, इसका भी मैं आपको दिखा दूँगा जला के, ठीक है, रिमोट वाले का। अभी हम ये साउंड वाला जो क्रैकर है हमारे पास, आज हम उसके ऊपर अभी वीडियो बनाते हैं। ये थोड़ा सा टर्न करते हैं इसको, आप इस तरह से देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए बहुत सारा इफेक्ट है, बहुत सारा इसमें एलईडी कम है, ऊपर में 12 एलईडी लगा हुआ है, जबकि ऊपर 15 एलईडी होना चाहिए था, 3 एलईडी ऊपर में कम है, ठीक है। तो मैं साउंड भी ऐड करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। आप इसमें पिक्सल चला सकते हैं, ये पिक्सल के लिए ही है। मैंने स्ट्रिप ऑलरेडी यहाँ लगा के रखा हुआ है, इसलिए मैं आपको स्ट्रिप के ऊपर ही दिखा रहा हूँ, ठीक है। और इधर मेरा पहले से ये वाला वीडियो आपने देखा ही होगा 8/24 का, मैंने इसको हाफ बना के रखा हुआ है, हाफ सन, ठीक है। ये भी है, इसके ऊपर भी मैं सेपरेटली वीडियो लेकर आऊँगा, ये क्या चल रहा है उसके ऊपर, ठीक है। तो उसका इफेक्ट आप देख सकते हैं अभी। और इसके ऊपर अब हम साउंड ऐड करते हैं। कनेक्शन बहुत ईजी है, ठीक है। जैसा इसका कनेक्शन मैंने ऑलरेडी पहले ही दिखा चुका हूँ। और अब हम यहाँ पे साउंड ऐड करते हैं। हमारे पास एक छोटा सा स्पीकर है, मिनी स्पीकर, आप देख सकते हैं, मिनी ब्लूटूथ। आप चाहें तो ये भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको साउंड क्वालिटी हैवी चाहिए तो आप थोड़ा सा हैवी स्पीकर यूज़ करें, थोड़ा बड़ा साइज का स्पीकर। ये देख सकते हैं यूएसबी केबल हमारा, सॉरी यूएसबी ऑक्स केबल वहाँ पे हमने ऐड किया हुआ है, और यहाँ पे हम इसको डालने वाले हैं, ठीक है। जैसे ही ऑक्स केबल हम यहाँ पे डालेंगे, साउंड हमारा ऑन हो जाएगा। ये आप सुन सकते हैं अभी। अब आपको साउंड के साथ दिखाते हैं, ठीक है। फिर से कैमरा को थोड़ा टर्न करते हैं, देखिए ये साउंड में है, ठीक है। इसका विदाउट साउंड भी हम आपको दिखाने वाले हैं। विदाउट साउंड भी है हमारे पास क्रैकर का, उसका भी रनिंग सेम ही है, बस उसमें साउंड नहीं है, इसमें साउंड है। तो आपको साउंड वाला लेना है तो ये ले सकते हैं, विदाउट साउंड चाहिए तो विदाउट साउंड ले सकते हैं। और कंप्लीट सेटअप चाहिए जिसमें आपको स्ट्रिप के साथ रिमोट वाला, रिमोट का कंट्रोलर प्लस ऐप कंप्लीट अगर चलाना है, इस तरह का माल जो इम्पोर्टेड हो तो आप वो भी ले सकते हैं, ठीक है। उसका भी माल हमारे पास स्टॉक में है अभी, आप चाहें तो वो भी ले सकते हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो इसी के ऊपर है। तो इसका पूरा डिटेल बनाने के ऊपर अगर चाहिए वीडियो तो आप कमेंट कर सकते हैं, मुझे कमेंट करेंगे, मैं आपको इसके ऊपर वीडियो लेके आ जाऊँगा दिखाने। तो अब हम इसको ऐड करते हैं, ठीक है। ये वाला जो हमारा रिमोट से चलता है, पहले हम इसको ऑफ़ करते हैं, इसका साउंड सिस्टम ऑफ करते हैं और यहाँ से हम कनेक्ट करते हैं इसको, ठीक है। ये है हमारा रिमोट वाला, ठीक है। ये कंप्लीट बॉक्स सेटअप आता है जिसमें स्ट्रिप भी होता है और इसका कंट्रोलर और इसका ये आप देख सकते हैं रिमोट, ये भी साथ में आता है। तो ये कंप्लीट होता है पूरा फुल सेटअप। ये जितना भी स्ट्रिप आप लगा हुआ देख रहे हैं ना, ये पूरा सेटअप एक ही बॉक्स में आता है। और वो बॉक्स ये है, इसके ऊपर मेरा ऑलरेडी वीडियो है, ये वाला बॉक्स है ये, ठीक है। ये कंप्लीट बॉक्स आता है, इसके अंदर सब कुछ है। आपको इसके ऊपर से कुछ भी लेना नहीं है, बस अपना घर से अपना
मोबाइल का चार्जर यूज करना है। जो अपने घर में आपका मोबाइल का चार्जर होता है बस वही यूज करना है आपको, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये अभी चल रहा है ऑटो मोड में। यहाँ पे ऑटो है मोड, आप यहाँ पे मोड जितना चाहें चेंज कर सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा टर्न करता हूँ मोबाइल को, क्योंकि कैप्चर नहीं हो पाता है। अभी हम यहाँ पे मोड, यहाँ पे आप देख सकते हैं मोड का बटन है, हम यहाँ से मोड दबाते हैं। ये देखिए, ये है एक मोड, ठीक है। इस तरह का एक मोड है, ये आप देख सकते हैं इसको, ये रेनबो के जैसा कलर चेंज है। फिर दूसरा मोड, तीसरा मोड, ये तीसरा मोड है, थोड़ा स्लो है। स्पीड भी आपको बढ़ाना है तो आप स्पीड बढ़ा सकते हैं यहाँ से, ठीक है। ये तीसरा मोड है। इस तरह से मोड बहुत सारा है, आप देखिए मोड चेंज करते हैं। अभी ये ब्लू में है, अभी ये ग्रीन में है, इसका कलर अभी चेंज हो रहा है, ठीक है। इस तरह से है मोड, देखिए ये भी अलग मोड है, ये भी अलग मोड है, ये अलग मोड है वाइट और रेड में। इसका स्पीड बढ़ाना है तो आप स्पीड बढ़ा सकते हैं, देखिए ये स्पीड बढ़ गया। अभी घटाना है, ये घट गया स्पीड, अभी बढ़ाना है, ये स्पीड बढ़ गया। फिर से मोड हम चेंज करते हैं, यहाँ से मोड चेंज होता है, ये मोड चेंज हो गया, ठीक है। इसी तरह से अभी आपको अगर चाहिए इसमें साउंड डिटेक्ट करने वाला, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे 3 टाइप का दिया है, 3 टाइप का मोड है साउंड में। ये पहला मोड जो ज़्यादा सेंसिटिव है, ये पहला मोड, ठीक है। ये गाड़ी का आवाज़ या कुछ भी आवाज़ को सेंस कर लेता है। ये दूसरा मोड, तीसरा मोड, ये मोड जो है ना वो कम सेंसिटिव है, ये थोड़ा बहुत आवाज़ से नहीं चलता है, ठीक है। ये थर्ड वाला मोड, इसको आप इस तरह से देखिए, आवाज़ थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए इसमें। अगर आपको सेंसिटिविटी कम चाहिए तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं इसको, देखिए ये देखिए आवाज़ डिटेक्ट कर रहा है, आवाज़ पे चल रहा है, देखिए देख लिया आपने। अब इसको 2 नंबर पे लगाते हैं, 2 नंबर पे ये देखिए आप डिटेक्ट तो कर लेगा, लेकिन इसका इफेक्ट थोड़ा अलग है। ये सिंगल कलर ब्लिंक, और आपको फर्स्ट वाला दिखाते हैं, ये देखिए इस तरह का है। ये ऑटो मोड में है, इसमें बहुत सारा कलर, बहुत सारा डिज़ाइन आते रहेगा। हेलो हेलो, देखिए, ठीक है। हेलो हेलो हेलो, तो ये इस तरह से होगा, ठीक है। तो ये है हमारा आज का वीडियो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ, जुड़े रहें हमारे साथ। और जो सीखना चाहते हैं, जिनके लिए हमने कोर्स का ये किया, सेटअप लगाया हुआ है, सेटअप तैयार किया हुआ है, मैंने आपको उसका ऑलरेडी वीडियो पहले ही बता चुका हूँ मैं। उसके ऊपर हमारे पास तैयारी हो चुका है और लोग आ रहे हैं, रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं लोग। अगर आप चाहते हैं उसमें ज्वाइन करना तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, और अपना रजिस्टर करा के और वहाँ पे अपना जगह सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं तो आप आ सकते हैं और ज्वाइन करा सकते हैं, अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं वहाँ पे। तो आप सबका वेलकम है, आप आएँ और ऐसे ही हमारे साथ बने रहें। जो भी लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पुराने हैं वो चैनल को, वीडियो को लाइक करके जाएं और वीडियो को शेयर भी करें। चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। इस वीडियो में बस इतना ही। जो भी चाहते हैं परचेज करना इस तरह का कोई प्रोडक्ट, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर ऑलरेडी स्क्रीन पे चल रहा है। तो जो भी चाहते हैं इस तरह का कोई प्रोडक्ट परचेज करना, आप परचेज कर सकते हैं ऑनलाइन। ओके।